6 इंटरेस्टिंग फैक्ट। दोस्तों, अगर किसी की पत्नी और गर्लफ्रेंड मरने की धमकी दे तो आप इन पर आईपीसी सेक्शन 503 और 506 के तहत केस करा सकते हो। दोस्तों, अगर आप रोशनी में सो रहे हो तो आपका स्लीपिंग हार्मोन्स कम हो जाता है। रोड पर लगी हुई इन लाइटों को रोड स्टड कहते हैं, जिनकी कीमत 1000 से 1500 तक होती है। दोस्तों, साइकोलॉजी कहती है अगर कोई आपको देख रहा है और जानना चाहते हो कौन देख रहा है तो झपकी लो। अगर वास्तव में आपको कोई देख रहा है तो वो भी झपकी लेगा। आपकी गर्लफ्रेंड को बहुत बुरा लगता है अगर किसी गरीब के साथ आप बेवजह झगड़ते हो। जो लोग अच्छी सलाह देते हैं वो आमतौर पर बहुत समस्या से घिरे होते हैं।